गाइस, कैसे हो आप लोग। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। मैं अभी उठा और शिवम को कॉल लगाया। शिवम आ रहा है अभी मेरे को लेगा, फिर हम लोग जाएंगे ग्राउंड और थोड़ा खेलेंगे। तो नहीं, मैं तो नहीं खेलूँगा, उन लोग को देखेंगे खेलेंगे कि नहीं। बाकी अभी जब तक नहीं आता उसका वेट करते हैं, उसके बाद जाएंगे। मैं शिवम के साथ डायरेक्ट यश के घर आ गया, देखो दोनों। तो अभी जाएंगे हम लोग ग्राउंड। चल अभी मैं ग्राउंड में इन लोगों को देखो कैसे खेलते हैं। खेल के मैं बैठा था, इन लोग खेल को लेके आ गए। अभी इस व्यक्ति को विद्यालय जाना है, विद्यालय। तो हम जा रहे हैं अभी घर, फिर आपको घर ही मिलते हैं। आज ज़्यादा बाहर नहीं घूमूँ, आज घर ही का लग रहा है। चल फिर। तो मैं घर आ गया हूँ, अभी जाऊँगा मम्मी के पास, देखते हैं मम्मी क्या बनाई है आज या क्या बना रही है। मम्मी क्या बना रहे हो? सब्जी बना रहे हो? सब्जी आलू चना। मैक्स का चलो फिर ऊपर चलते हैं, मैक्स को दिखाएंगे। मैक्स मतलब मेरा डॉग, दिखाते हैं आप लोगों को। चलो ये पड़ा हो किसी क्वांटे में खर्राटे मारते हुए, जैसा कि मैंने सोचा था। नेक्स्ट लेवल। खर्राटे मार रहा है। नेक्स्ट उठ रहे। ये मेरा डॉग। कमेंट में बताना कैसा लगा, क्यूट है ना। मस्त ऐसे ही पड़े रहता है एक क्वांटे में, ना किसी से लेना देना, बस मम्मी से ज़्यादा टच में रहता है। मेरे तो बिल्कुल नहीं रहता, मेरे से बहुत डरता है, बस ज़्यादा ही डरता है। मारता हूँ इसलिए। अभी सिर्फ सोया पड़ा था। कितना बज रहा है अभी? 9:30 बजे तक सोया ही पड़ा था ये। अभी भी नींद में है, देख लो। मम्मी के नाम से चिढ़ता है, बाकी तो आलसी है बहुत, जैसा कि मैं हूँ। ओह, ये इसका बेड है जो इसमें एक कतई नहीं सोता। तो कमेंट में बताना कैसा लगा मेरा डॉग। मैं अभी बस नहा के आता हूँ, उसके बाद आपसे मिलता हूँ। तब तक के लिए देखो टाइम लैप्स इन 3, 2, 1। के आ गया, अभी जाऊंगा नीचे मैक्स को लेके। चलो।
चल मैक्स, ओए चल चलो चल उठ उठ, चलो उठ जा, अब्बा उठ जा बे, उठ उठ उठो उठो, चलो चल नीचे, आज आज मैक्स, चलो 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 बोला, चलो आ जाओ आ जाओ। ओ देखो कैसे देख रहे हैं, चलो आ जाओ। आ ही नहीं रहा है यार, वापस चले जाना था। तेरे को चलने बोला, नहीं आ रहा है, अपन चलते हैं नीचे। हमारा बन रहा है यहाँ पे पराठा, गरम गरम मस्त। तो मेरा नाश्ता खत्म हो गया, मैं खाना नाश्ता कर लिया। उसके बाद अभी थोड़ा मोबाइल चलाऊंगा, तो थोड़ा सा पढ़ूंगा अभी, और फिर शाम को मिलते हैं, तब तक बाय। तो आज मैं अभी शिवम को फ़ोन लगा रहा हूँ, वो बोला कि यश की मम्मी अभी गाड़ी निकालने नहीं दे रही है, वो अभी पैदल ही जाना पड़ेगा। ग्राउंड जाता हूँ, तो ग्राउंड में मिलता हूँ डायरेक्ट आपको, तब ठीक है। तो अभी प्रांजल का कॉल आया था, प्रांजल बोल रहा था कि लेने आ मेरे को गाड़ी लेके, तो हमने उसको बोला कि हमारे पास गाड़ी नहीं है, आ जा करके, तो पैदल आ रहा है अभी। कहीं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये देखो आ रहा है, गाड़ी तो है ना, ये देखो गाइस ठग दिए ये लोग मेरे को, ठगा गया है। तू पैदल चल क्या है, इतना फैट हो गया इसका, थोड़ा कम भी हो, सेहत ध्यान नहीं देता। गाइस हम खाते पीते घर के, ठीक है, ये गरीब लोग खाते आते कुछ नहीं है। हम चल वे साले, हमारे पास गाड़ी है, तुम पैदल चल के आ रहे हो। हम ऐसे ऐसे हैं, मस्त मोटे मोटे हाथी टाइप का, कहीं ठगा गया ये। सो यश मेरे को घर छोड़ के गया, अभी मैं घर में हूँ। मेक श्योर टू लाइक शेयर सब्सक्राइब, ऐसे ही प्यार दिखाते रहना मेरे ऊपर, ऐसे सपोर्ट करते रहना, और कमेंट में बताना मेरा डॉग कैसा लगा आपको, और मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।